हाँ तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे हम साउंड एंड वाइब्रेशन में जाते हैं। यहाँ पे जाने के बाद अपने इस रिंग टोन में आते हैं। यहाँ से आने के बाद यहाँ पे रिंग टोन में, यहाँ से हम कोई भी टोन अपना सेट कर सकते हैं। सेट कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ओके,